टाइट किया था, सारा खोल के गिर कहीं गिरा होगा ना, वहीं गिर गया। सर देख ले ये देखिए गाइस, ये मेरे साथ लड़ने के तैयार हो गई अब। सो हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू द न्यू एपिसोड ऑफ लाइफ अनकट। और एक नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और हमारे ब्लॉग की भी एक नई शुरुआत हो चुकी है। और आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना भाई। और आज का दिन भाई काफ़ी अच्छा है क्योंकि मौसम काफ़ी सुहाना हो चुका है। और अपन बैठे थे धीरज लुवाना के घर क्योंकि अभी हम जाके आए थे, तो आपको जो अगले वाले शॉट में है वो दिखा दूंगा भाई। कहाँ गए थे? हम गए थे अभी काट मिल कटोच के पास गए थे। उसके बाद थोड़ा उसमें बाइक में थोड़ा गियर प्रॉब्लम था, तो हम गए थे उसको मैकेनिक के पास लेके, कुलदीप भाई के पास ले गए थे उसको। वहाँ पे हमने ठीक ठुक करवाया, थोड़ा सा टाइट वगैरह कराया है। और 2-3 दिन में भैया हम उसका मतलब थोड़ा क्या बोलते हैं सर्विस वगैरह कराएंगे, तो दिखाएंगे भैया आपको भी। और आज हमें भाई गांव में तो मतलब थोड़ा उस पर जैसे काम है तो वो भी दिखाएंगे गाइस। देख सकते हैं भाई मौसम रात को भाई कैसा खराब हो गया था मौसम, बट अभी बिल्कुल ठीक है भाई, साफ हो गया बिल्कुल मौसम। और मिलते हैं अभी आपको घर पे। द बाइक इज रेडी गाइस, और अभी हम जा रहे हैं काटमिल टोच के पास। बाइक मोड़ रहे हैं और मैं पीछे बैठा हूँ क्योंकि रोड हो जाएगा। उठा दो, लेट्स गो भाई, ट्रिप चलो थोड़ा। एंड आई होप कि आपको लोग अच्छे लग रहे होंगे। आइडिया पूरा अभी आपकी चढ़ाएंगे गाइस यहाँ पे ऊपर जैसे, और मिलते हैं आपको चढ़ाई चलने के बाद गाइस। भाई चढ़ाई बड़ी चढ़ाई गाइस, ओ भाई साहब। और यहाँ पे जो है ये रास्ता था वो जो बोलते हैं पाइपें वगैरह लगा दिए हैं। देख सकते हैं भाई रास्ता सारा ही खराब हो गया भाई, सारा ही रास्ता खराब है। और अभी हम सट करके और जा रहे हैं काटमिल की। और दोस्तों नहीं लेके गए मिलते अभी आपको वहाँ पे। और मौसम देख सकते हैं भाई कितना सही हो गया। ऐसे मौसम में भाई राइडिंग करने का ना मज़ा आता है दोस्तों। और पहाड़ों पे जो है वो बर्फ़ भी गिर चुकी है और सब जगह गिरने फूल ही फूल हो गए हैं हिमाचल में। रस्तों में वही फूल होते हैं हिमाचल के। एंड द व्यू इज़ सो ग्रेटफुल गाइस, आप ज़रूर आएँ हिमाचल में क्योंकि ये मौसम भाई घूमने वाला है। 4 लाइन के साथ काम लग जाए यहाँ पे 2-3 महीनों में, हमें कंटेंट ही कंटेंट मिलेगा। लोगों के घर जो है वो उड़ाए जाएंगे। तो दोस्तों अभी हम आए हैं कुलदीप भाई के पास सर्विस कराने बाइक की सर्विस क्या चलते चलते इसके गियर खुद ही डाउन हो जा रहे हैं भाई। सो वेयर वी आर टू हैविंग सम प्रॉब्लम इशू इन माई गियर, तो हम इसको ठीक करवाएंगे फिर उसके बाद राइड पे निकलेंगे गाइस। क्योंकि चलते चलते भाई खुद ही डाउन हो जा रहे हैं गियर, पता नहीं क्या होगा गाइस। तो अभी हम इसको जो है वो ठीक कराएंगे, उसके बाद मिलते हैं दोस्तों आपको। ठीक ही करवाएंगे पहले तो भाई, देखेंगे कि क्या है इसमें प्रॉब्लम, तो उसके बाद देखते हैं गाइस। आई थिंक इसका जो है वो ढीला हो गया, थोड़ा पेज नहीं आ गई। इसमें मेरे ख्याल से अंदर का स्पेसर नहीं है ना, इसकी वजह से है। स्पेसर है तो डाल दे यार, वो नहीं मिलना ना। इसको मैंने पहले भी बोला था, फिर मैंने ये बादशाह रख के टाइट किया था, सारा खोल के कहीं गिरा होगा ना, वहीं गिर गया। स्पेसर देख ले कोई बुश बस तो वो डाल दे। इतना तो स्पेसर नहीं मिलता है ऐसे। ये तो इस
साथ है ना। बूस्ट होता है, बोलो चल जाएगा काम। दूसरी जगह इतना इतना कहाँ से लाऊं? छोटा सा बूस्ट होता है एक, होता है वो गाड़ियों वालों, ये कंपनी में मिल सकता है ना। ये चीजें कभी कंप्लेंट मेरे ही पास नहीं। है वो बूस्ट, तो डाल दे, उससे पता क्या होगा, ये जो चीज लूज है ना ये टाइट हो जाएगी। अब ऐसे किसी चीज का नहीं निकलना भी जो इसमें आ जाए, मैं तब कह रहा हूँ। देख ले कोई है पता नहीं टाइट कर। उसने एजेंसी जो भी छोड़ी है ना, हाँ हाँ, ये क्या नहीं बन रही है। एक घोंसला दिखाया था, अब क्या बोलते हैं इसके अंदर जो बच्चे काफ़ी बड़े हो गए हैं। अगर आपको अंदर की ओर दिखाई दे तो देखिएगा। उनकी माँ जिसको मार दिया, क्या मारा है? अगर आपको दिखाई दे रहे हैं तो मुझे बताएं। बगल के बच्चे की बराबर से दिखाई दे रही है। ये भाई चिड़िया, इनकी माँ जो हमें घूर के देख रही है। ये क्या हो रहा है, क्या किया जा रहा है? हम एक बार फिर से अंदर कैमरा घुसाने की कोशिश करेंगे। आई होप क्या कोई दिख जाए। अभी जस्ट चिड़िया जाएगी भाई इनके पास, तब दिखाएंगे। मैं थोड़ा दूर जाता हूँ। गई, थोड़ा और दूर जाना पड़ेगा। हैरान परेशान, जल्दी जा। दोस्तों देखते हैं चिड़िया जा चुकी है। वो देखिए गाइस, वो गई, कुछ निकाल के लेके आई है। ये देखिए गाइस, यहाँ से दिखेंगे, अब दिखेंगे। ये देखिए गाइस, ये मेरे साथ लड़ने के तैयार हो गई है। अब मैं इसके साथ फाइटिंग करूंगा। अब तो मैं यहाँ पे कैमरा घुसा के दिखाऊंगा। अच्छा अच्छा, ले ले, आजा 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 आजा, जा। देखिए कि मम्मी के पास चली गई है। अच्छा जा, अच्छा। तो दोस्तों आप देखते हैं कि चांद के साथ आज तारा कितना सही लग रहा है गाइस। तारा देखे भाई, तारा चांद के साथ तारा कितना ज़्यादा चमक रहा है। मम्मी, चांद के साथ आज तारा काफ़ी ज़्यादा चमक रहा है। देखा आपने? देख लिया भाई, आज का तो ना होता बुरा। तो दोस्तों इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड, और आपको मिलते हैं ऐसे किसी ने बस बात बोले, तब के लिए इस ब्लॉग को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इसलिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं। जय हिंद दोस्तों, अपना ध्यान रखिए दोस्तों।